बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपके लिए लाया हूँ एक मज़ेदार रेसिपी जिसका नाम है तंदूरी चिकन। आप देख रहे हैं मुग़ल फूड सीक्रेट्स। और इस रेसिपी को बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत है? सबसे पहले 1 किलो चिकन, 2 टेबलस्पून ऑयल, 3 टेबलस्पून तंदूरी मसाला, 2 अदद सब्ज़ मिर्च, 2 चम्मच नींबू का रस, 2 अदद बिल्कुल बारीक हमने कर लेने टमाटर, खाने का रंग 1 चुटकी, 2 टेबलस्पून लहसुन अदरक का पेस्ट, आधा किलो दही, सब्ज़ धनिया। अब जी हम इन चीज़ों को मिक्स कर लेते हैं। अब हम इसमें तंदूरी मसाला ऐड करने लगे हैं। अब हम इसको मिक्स कर लेते हैं। अब हम इसमें फूड कलर ऐड करेंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे नींबू का रस, अब अदरक लहसुन का पेस्ट। अब इसको अच्छी तरह मिक्स कर लें। अब हम इसमें करेंगे दही ऐड। अब हमने इसको बहुत अच्छी तरह मिक्स कर लिया है, तो अब इसको हम 20 मिनट के लिए रख देंगे। नहीं जी, हमने इसको चूल्हे पे चढ़ा दिया है। आपने जो हमने इसका मिक्सचर बनाया था, इसको मिक्स किया था हमने, तो हमने इसको सीधा जो है ना चूल्हे पे चढ़ा दिया है। इसमें कोई हमने और चीज़ ऐड नहीं करनी, ना ऑयल ऐड करना है। अभी बस जो मिक्सचर हमने बनाया था वो सीधा कढ़ाई में डाल देना है आपने। अब हमने इसको दे देना है दम, जब तक हमारा दही खुश्क नहीं हो जाता। और हमने जो इसकी आंच है वो हल्की रखनी है, ना ज़्यादा मतलब तेज़ रखनी है, ना बहुत कम रखनी है। उसको हमने दम दे के अब हमने क्या करना है जी के हमने अपना मसाला बना लेना है। अब हमने टमाटरों का पेस्ट इसमें डाल दिया है। टमाटरों को हमने अच्छी तरह फ्राई कर लेना है। हमारे चैनल का नाम है मुग़ल फूड सीक्रेट्स। आप इसको सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। और साथ में कमेंट करके हमें बताएं कि हमारी रेसिपी आपको कैसी लगी। टमाटर हमारे बहुत अच्छी तरह फ्राई हो चुके हैं जी। अब हम इसमें ऐड करेंगे 1 टेबल टीस्पून लाल मिर्च। अब हम इसमें नमक ऐड करेंगे हाफ़ टी टेबलस्पून, हाफ़ टी टेबलस्पून हल्दी, हाफ़ टी टेबलस्पून गरम मसाला। अब हम इसको हल्का सा पानी लगा देंगे ताकि हमारा मसाला पक जाए। अब हम इसमें ऐड कर देते हैं सब्ज़ मिर्चें। अब हम जी दम उतार के देखते हैं। पानी तकरीबन हमारा खुश्क हो चुका है। अब हम इसमें ऐड करेंगे जो हमने मसाला तैयार किया था। अब हमने इस मसाले को ऐड कर देना। अब हमने इसको अच्छी तरह मिक्सअप कर लेना है। मसाला हमने अच्छी तरह मिक्स कर लिया है। अब देखें इसमें ऑयल आ रहा है। और अब हम इसमें धनिया ऐड करेंगे और इसको डिश आउट कर लेंगे। लें जी, हमने इसको डिश आउट कर लिया है। कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कि हमारी रेसिपी आपको कैसी लगी। दुआ में याद रखिएगा। मिलेंगे इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में।